जय जोहार, जय सिया राम आप सभी को। तो मैं वीडियो अपलोड करती हूँ पर अच्छा रिस्पांस नहीं आ रहा है, तो मेरे को समझ नहीं आ रहा है कि मैं कैसे क्या बनाऊँ। तो मैं अलग अलग टाइप की वीडियो अपलोड कर रही हूँ, लेकिन फिर भी पता नहीं आप लोगों को पसंद नहीं आ रही है। आप लोग कमेंट में बताइए कि आप लोगों को किस टाइप की वीडियो देखनी है, तो मैं कोशिश करूँगी उस टाइप की वीडियो बनाने की। और ये वीडियो है दोपहर की, और आयुष लाया था जाम मतलब अमरूद। तो बहुत ही बड़ा बड़ा साइज़ का था, तो उसमें से एक जाम का मैं चाट बना रही थी। तो इस जाम का भी मैं आधा हिस्सा को ही चाट बनाई थी, क्योंकि बहुत ही बड़ा साइज़ का था। तो छोटा छोटा काटने के बाद धनिया, मिर्ची और जो अदरक है छोटा टुकड़ा, और एक जोड़ी धनिया था, और 4-5 मिर्ची था कम तीखा वाला, और छोटा सा अदरक का टुकड़ा। वो सबको दरदरा सा पीस ली थी मैं जार में डालकर, बिना पानी डाले। तो इसे दरदरा ही पीसना है, एकदम चिकना नहीं पीसना है। और यहाँ पे काला नमक, सेंधा नमक, चाट मसाला और मिर्ची पाउडर, बस इतना ही डाल करके जो पीसी थी ना उसको भी मिक्स कर देंगे। और बस ये चाट बिल्कुल तैयार है। मैं और पूर्वी, आयुष, कांची सब खाए थे, बहुत ही स्वादिष्ट था। और ये रात की वीडियो है। यहाँ पे देखिए, सूटेबल फॉर बोथ एडल्ट एंड चाइल्ड यूज़। तो इसको बड़े छोटे सब यूज़ कर सकते हैं। ये इसका प्राइस भी अच्छा है। और ये देखिए इस तरीके से रहता है। ये आप बोर्ड में इस तरीके से लगा दीजिए, और यहाँ पर आप ये देखिए दिखा रही हूँ मैं, यहाँ पर आपको दवाई डालना है, और उसके बाद यहाँ पर ऐसे इसको लॉक कर देना है। और उसके बाद देखिए इस तरीके से आप भाप ले सकते हो। इस तरीके से ये आप भाप ले सकते हो। और बच्चों का भी है साथ में, देखिए तो बच्चों का भी है इसमें। तो ये आप भाप ले सकते हो, जैसे कि आपको ज़्यादा सर्दी खांसी हो गई है तो आप इसे आसानी से भाप ले सकते हो। ये बहुत ही अच्छा है। तो इसी तरीके से हम लोग भाप लेते हैं जब सर्दी खांसी ज़्यादा हो जाती है और कफ़ नहीं निकलता, तो इसी तरीके से भाप लिया जाता है, लेते हैं मतलब कि। और जो कफ़ है और जो सर्दी से एकदम परेशानी टाइप का लगता है, तो ये भाप लेने के बाद हम लोगों को एकदम ठीक लगता है। और जानकारी चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं इसका सेकंड पार्ट भी ले करके आऊँगी। तो इस तरीके से देखिए बोर्ड में लगा करके हम आसानी से भाप ले सकते हैं, और बच्चे लोग भी इससे भाप ले सकते हैं। मैं आगे वीडियो में दिखाती हूँ। तो यहाँ पर पूर्वी को भी थोड़ा खराश सा लग रहा था, नाक बंद बंद सा लग रहा था, कफ़ नहीं निकल रहा था, तो इसको भी भाप दी थी। तो हम दोनों ही भाप ले रहे थे, तो इसीलिए मैंने छोटी सी वीडियो बना ली थी। तो जब भी सर्दी खांसी खराश होती है तो हम लोग भाप लेते ही हैं इस तरीके से, और दवाई भी लेते हैं साथ ही। तो ये बहुत ही अच्छा है, छोटे बड़े सब यूज़ कर सकते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, मैं ये हमेशा ही इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए आप लोगों को बता रही हूँ। और ये बच्चे लोगों के लिए भी मिलता है और बड़े लोगों के लिए भी, तो ये बहुत ही अच्छा है। और उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगी होगी। ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं जल्द मिलती हूँ अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।